अपने कमरे में आईना रखकर मत सोइए। रैंडम फैक्ट्स। आखिरी तथ्य चौंकाने वाला है। जब हम किसी को चूमते हैं तो उनके डीएनए के अंश 3 दिनों तक हमारे मुंह में रहते हैं। दाईं करवट सोने से आप बाईं करवट सोने की तुलना में जल्दी सो जाते हैं। परीक्षाएं देना बच्चों को कम रचनात्मक और कम बुद्धिमान बना रहा है। हम किसी व्यक्ति की खूबसूरती से ज्यादा उसकी खुशबू की ओर आकर्षित होते हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा बोला जाने वाला झूठ है, मैं ठीक हूं। सबसे बड़े झूठे सख्त माता पिता के बच्चे होते हैं। सोते समय अचानक गिरने का जो एहसास होता है उसे हल्का मिर्गी का दौरा माना जाता है। कुर्सियों के हत्थे असल में हमारी बाहों के लिए कुर्सियां हैं। शहद कभी खराब नहीं होता और आपको इसे ठंडी जगह रखने की जरूरत नहीं है। जब आप छींकते हैं तो आपका दिल 1 सेकंड के लिए धड़कना बंद कर देता है। जो लोग नहाते समय गाना गाते हैं वे ज्यादा मजेदार होते हैं। अध्ययनों से पता चलता है कि आपको लाइक और सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि इससे आप और भी समझदार हो सकते हैं।